ओहो, गुड मॉर्निंग गाइस। कैसे हो आप लोग? वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, ऑटो रिक्शा को ये वाला स्पाइडरमैन क्यों रोक के रखा हुआ है? वाह, चलो आगे आते हैं। वाह, इतनी प्यारी बटरफ्लाई। ये क्या कर रहे हैं? हमें लगता है ये नदी में कूदने वाली है। और इतने सारे सामान नदी में क्या कर रहे हैं भाई? वाह, बहुत बढ़िया। क्या बात है, क्या? वाह, नदी के पास में वो कुत्ता। ओहो, प्लेन यहाँ पे क्या कर रही है? वाह, ओहो, आप लोग वहाँ देखिए, ट्रेन। ओ नो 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 गाइस, बहुत बढ़िया। चलो मैं देखता हूँ नदी में क्या क्या है। वाह, ये क्या कर रही है? बतख। वाह, चलो भाई बतख को देखते हैं, इसको तैराते हैं। वाह, आप लोग देखिएगा। ओहो हो, वाह, ओहो, वाह, ओ ये क्या? वाह, वाटर गेम। ओ नो नो नो, बहुत बढ़िया गाइस। इसमें क्या हो गया? हमें लगता है ये तो वाटर गेम है। वाह, चलो वाटर गेम को मैं नदी में छोड़ देता हूँ। वाह, ओहो, इसमें ये सब क्या कर रहे हैं? ओ नो नो, ये चम्मच। वाह, ये तो वाटर गेम है। वाह, ओहो, यहाँ पे ये क्या? वाह, स्पाइडरमैन नीचे खड़े हुए हैं। वाह, वो हो, बहुत बढ़िया गाइस। तो आ जाओ आप लोग जल्दी जल्दी। वाह, ओहो, ओह, यहाँ पे क्या? हमें लगता है यहाँ पे खुदाई करनी पड़ेगी। यहाँ पे कुछ है। वाह, ओहो, लायन। ओ नो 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 नो, बहुत बढ़िया। चलो मैं लायन को क्या करते हैं, लायन को मैं इसी नदी में छोड़ देता हूँ। वाह, बहुत बढ़िया गाइस। और देखते हैं यहाँ पे कुछ है क्या? वाह, वो क्या? ओहो, घोड़ा। ओ नो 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 गाइस, बहुत बढ़िया भाई। वाह, चलो अच्छी बात है। चलो आ जाओ, घोड़े को भी मैं नदी में छोड़ देता हूँ और ये भी स्नान करेगा। और यहाँ पे देखता हूँ और कुछ भी है क्या? वाह, बहुत बढ़िया गाइस। वाह, यहाँ पे कुछ है। वाह, ओहो, ये क्या कर रहा है? छोटा वाला बेबी। वाह, ओ नो नो नो, चलो मैं इसको भी नदी में छोड़ देता हूँ। वाह वाह, ओहो, बहुत अच्छा गाइस, बहुत बढ़िया भाई। चलो मैं यहाँ देखता हूँ और भी कुछ है क्या? वाह, ओहो, ये क्या? हाथी। वाह, कितनी प्यारी हाथी है। चलो मैं हाथी को भी नदी में छोड़ देता हूँ। वाह, ओहो, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। चलो यहाँ पे देखता हूँ क्या है, यहाँ पे भी कुछ है क्या? वाह, ओहो, जंगली गेंडा। वाह, नो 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 गाइस, चलो मैं इसको भी नदी में छोड़ देता हूँ। वाह, आप लोग देखिए गाइस, कितने सारे नदी में आ गए। वाह, ओहो, बटरफ्लाई इसमें कैसे गिर गई? वाह, बटरफ्लाई नदी में कैसे गिर गई? चलो बटरफ्लाई को बाहर करो भाई। वाह, बटरफ्लाई यहाँ चली गई मेरी। और मैं देखता हूँ यहाँ पे कुछ है क्या? वाह, ओहो, यहाँ पे कुछ और भी है। वाह, ये क्या? वाह, ओहो, एक और स्पाइडरमैन निकला। वाह, चलो मैं इसको भी नदी में डाल देता हूँ। वाह वाह, ओहो, आज ये सारे लोग स्नान करने वाले हैं। और यहाँ पे क्या? वाह, ओहो, रैबिट। ओ नो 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 नो, बहुत बढ़िया भाई गाइस। वाह, क्या बात है, इतना प्यारा रैबिट। वाह, ओ नो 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 गाइस, चलो मैं इसको स्नान नहीं कराऊंगा। वाह, ये आज स्नान नहीं करेगा और मैं इसको यहाँ पे रख देता हूँ, ऑटो रिक्शा के आगे। वाह, बहुत बढ़िया। अभी कुछ मिलता है क्या? यहाँ पे भी कुछ है। वाह, एक और स्पाइडरमैन निकला। वाह, चलो मैं इसको भी नदी में छोड़ देता हूँ। वाह, आज ये लोग बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से ठंडी में स्नान करने वाले हैं। वाह, यहाँ पे देखते हैं कुछ और भी है क्या निकलता है। वाह, स्पाइडरमैन। ओह, कितने सारे स्पाइडरमैन हैं आज। वाह, इसको भी नदी में डाल दो। वाह, बहुत बढ़िया गाइस। यहाँ पे और भी देखते हैं कुछ मिलता है क्या हमको। वाह, ओहो, छोटा वाला चूजा। ओहो, इसीलिए तो बड़ा वाला चूजा रो रहा था। इसको मैं इसके ऊपर बैठाऊंगा। वाह, ओहो, और भी देखते हैं कुछ मिलता है क्या। वाह, एक और चूजा निकला। ओ नो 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 गाइस, बहुत बढ़िया भाई। चलो मैं इस वाले चूजे को भी पानी में डालता हूँ। वाह, बहुत बढ़िया गाइस। चलो मैं यहाँ पे खोद के देखता हूँ कुछ मिलता है क्या हमको। वाह, ओहो, ये क्या? मंकी। ओ नो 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 गाइस, बहुत बढ़िया, कितना प्यारा मंकी है। वाह, चलो मैं इसको भी नहलाता हूँ। वाह, ओहो, चलो इन सब लोगों को नहलाओ भाई। वाह, कितने प्यारे लग रहे हैं आप लोग, देखिए गाइस, बहुत बढ़िया भाई, बहुत अच्छे। वाह, ओहो, ये क्या? जेसीबी। वाह, चलो मैं जेसीबी को आगे बढ़ाता हूँ। ओ नो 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 नो, बहुत बढ़िया गाइस। ओहो, यहाँ पे कुछ है, जेसीबी नहीं निकाल पा रही है, हमें इसकी मदद करनी चाहिए। चलो मैं हाथ से देखता हूँ क्या है इस पे। वाह, ओहो, भालू। वाह, ओ नो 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 गाइस, बहुत बढ़िया। चलो मैं भी भालू को नहलाता हूँ। वाह वाह, चलो भालू को नहलाओ भाई। वाह, आप लोग देखिए गाइस, कितना अच्छा लग रहा है भालू नहाने के बाद। वाह, ओहो, ये क्या? वाह, बहुत बढ़िया गाइस। वाह, चलो मैं जेसीबी को अब आगे बढ़ाता हूँ और भी देखता हूँ कुछ मिलता है क्या हमको। ओ नो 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 नो, वाह, बहुत बढ़िया गाइस। चलो भाई, वाह, बहुत अच्छे। वाह, यहाँ पे भी कुछ है।
चलो इसको खोद के देखते हैं यहाँ पर क्या है। वाह रैबिट, ओ नो नो नो, एक और रैबिट निकला। वाह चलो इसको मैं पीछे रखता हूँ। वाह यहाँ पे और भी कुछ है क्या? ओहो वाह ये क्या? वाह मोबाइल फोन, ओ नो नो नो, बहुत बढ़िया गाइस। चलो मैं मोबाइल फोन को साइड में रखता हूँ। वाह ओहो यहाँ पे देखते हैं कुछ है। वाह यहाँ पे क्या? वाह मेरा ट्रैक्टर, ओ नो नो नो। चलो भाई ट्रैक्टर को साइड में रखो। वाह ओहो यहाँ पे कुछ और निकलता है क्या? वाह ट्रेन, ओ नो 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 गाइस, बहुत बढ़िया भाई। वाह मेरी ट्रेन। वाह चलो मैं ट्रेन को साइड में रखता हूँ। ओहो हो वाह यहाँ पे कुछ मिलेगा हमको। नो यहाँ पे क्या? ये क्या? कुत्ता। वाह ओहो हो कुत्ते को मैं साइड में रखता हूँ। वाह यहाँ पे कुछ है क्या? नो नो यहाँ पे कुछ है। वाह ओहो स्पाइडरमैन। वाह बहुत बढ़िया गाइस, बहुत अच्छे। वाह चलो स्पाइडरमैन को भी नहलाता हूँ। वाह और भी कुछ देखते हैं मिलता है क्या? वाह ये क्या? फ्लाइट। वाह जू। चलो मैं फ्लाइट को साइड में रखता हूँ और मैं देखता हूँ कुछ मिलता है क्या। वाह यहाँ पे कुछ है। ओ ये क्या? वाह वाह वाह, नो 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 नो। वाह स्पाइडरमैन, ओ गाइस बहुत बढ़िया। चलो स्पाइडरमैन को भी मैं पानी में डालता हूँ। वाह और भी कुछ मिलता है। वाह ये क्या? वाह ये तो आधा दिखाई पड़ रहा है। ये क्या? गेस करिए आप लोग। ओहो वाह बहुत बढ़िया। ये क्या निकला? ओहो चलो इसको भी पानी में डालो। वाह इतने सारे जानवर पानी में। वाह वापस देखेगा आज ये लोग नहा रहे हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं। वाह बहुत बढ़िया भाई। चलो मैं जेसीबी को साइड में रखता हूँ। वाह आप लोग देखिएगा कितने प्यारे ये लोग लग रहे हैं। वाह ओहो हो बहुत बढ़िया लग रहे हैं भाई ये लोग। आप लोग देखिएगा कितने प्यारे लग रहे हैं ये सारे खिलौने। वाह आप लोग देखिए, और देखिए आप लोग इस नदी में कितने सारे खिलौने मेरे आ गए हैं आज स्नान करने के लिए। वाह बहुत अच्छे गाइस। वाह नो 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 नो। वाह ओह यहाँ पे क्या? वाह यहाँ पे भी है इतने सारे खिलौने। ओहो हो वाह बड़ी वाली कार मेरी यहाँ पे। वाह क्या है? वाह ये तो बच्चों वाला गधा। वाह ओ नो नो नो। ओह एक बंदूक और वहाँ पे। वाह बहुत बढ़िया भाई। चलो मैं अपनी बड़ी वाली कार को आगे बढ़ाता हूँ। वाह चलो वाह आप लोग देखिएगा इस बड़ी वाली कार। ओहो बहुत अच्छे। वाह ये क्या? ओहो डमरू, ओ नो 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 गाइस। वाह डमरू, नो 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 बहुत बढ़िया भाई। हाँ तो बहुत सारे खिलौने आ गए हैं। वाह यहाँ पे फल, ओ नो नो, फल क्या कर रहे हैं तीनों? वाह ओ यहाँ पे दो फल। वाह ओहो आगे इसके क्या? ओहो हाथी, गाड़ी, ओहो घोड़ा, बहुत सारे जानवर आज लाइन से लगे हुए हैं। वाह बहुत बढ़िया भाई, आज तो बहुत मजा आ रहा है। ओहो वाह चलो मैं घोड़ी को आगे बढ़ाता हूँ। वाह ये तो अपने आप बढ़ रहा है। चलो तू बंदूक के बीच में आ जा, बहुत मजा आ रहा है भाई। ओ नो नो नो। वाह आप लोग यहाँ फिर से देखिएगा इसके इतने प्यारे ये लोग लग रहे हैं। और ये सारे खिलौने ओहो डंपर पे आ गए हैं। ओ नो नो नो। वाह इसके इतने सारे स्पाइडरमैन खड़े हुए हैं। वाह गाइस, तो आप लोग गाइस जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो गाइस। हम आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद गाइस, टेक केयर, बाय बाय।